राधे राधे दोस्तों। तो डे बाय डे मेरे अरबी के पौधे में जो ग्रोथ हो रही है ना, आप ये देख लो, पत्ता देख सकते हो, ये देखो। और ऐसे पूरा भर गया अचानक से। मतलब कल जो मैंने वीडियो डाली थी उसमें तो ऐसा नहीं था। और ये देखो, मतलब ऑलरेडी मतलब खाने के लिए अब तैयार है। बस 2-4 दिन में हम इसकी हार्वेस्टिंग करेंगे, जब तक ये नीचे वाले भी थोड़े बड़े हो जाएं उसके बाद। तो आप लोगों ने लगाया नहीं लगाया है अभी तक, अरबी लगा लीजिए। बहुत इजी टू ग्रो है, कुछ करना नहीं है इसके लिए, बस वेल ड्रेन मिट्टी बनाइए, ज़्यादा पानी मत दीजिए और ये ऐसे ग्रो हो जाएगा। तो बाय।